हेलो, मैं प्रीति इजी टू कुक से। आज मैं आपको नवरात्रि स्पेशल दही वड़ा, माइक्रोवेव में पोटैटो चिप्स, साथ ही करारी टेस्टी पकौड़ी बनाना बताऊंगी, जो सब बहुत आसानी से हम तैयार कर सकते हैं। इसके लिए मैंने 4 से 5 कटे हुए आलू लिए हैं। ये कच्चे आलू हैं जिनको बहुत ही महीन काटा है और पानी से धोकर हमने बाउल में निकाल लिया है ताकि आलू काले ना पड़े। साथ ही हमने लिया एक बाउल में कुटू का आटा, काली मिर्च पिसी हुई, व्रत का नमक यानी सेंधा नमक, हरा धनिया कटा हुआ और हरी मिर्च। अब बड़े बाउल में आलू ले लेंगे जो बहुत महीन कटे हुए हैं। इसमें अब एक एक करके सभी चीज़ों को डाल देंगे। इसमें जो हमने कच्चा आलू लिया है उसको बहुत छोटे छोटे हमें पीसीज में काटना है, पतले और छोटे पीसीज में काटना है। बहुत ही टेस्टी दही वड़ा और बहुत ही टेस्टी हमारी पकौड़ी बनेंगी। बहुत ही एक अलग तरीका है। नॉर्मली जो पकौड़ियाँ बनती हैं वो बड़े बड़े पीसीस काट के बनती हैं। ये हमने बहुत ही एक डिफरेंट तरीके से इसमें पकौड़ी बना रहे हैं। अब इसमें कुटू का आटा डाल देंगे। आप देखिएगा ये जो तीनों रेसिपीज़ हम कितनी जल्दी इनको तैयार कर सकते हैं, कितनी आसानी से बन जाती हैं। अब इसमें हम पानी डालेंगे और उसकी सहायता से इसका एक अच्छा सा बैटर तैयार करेंगे वड़े बनाने के लिए। देखिए इसको हम अब अच्छे से, हमारा जो है वो वड़ा बन जाना चाहिए। मिक्सचर हमारा करीब करीब तैयार है। इसके हम अलग से वड़े बनाकर एक प्लेट में रख लेंगे इस तरीके से, और एक एक करके हम स्पून की सहायता से कढ़ाई में इन्हें छोड़ेंगे। ऑयल हमारा गर्म है। शुरू में थोड़ी तेज़ गैस रखेंगे, उसके बाद बहुत स्लो गैस पर, धीमी धीमी गैस पर हम इन्हें सेकेंगे ताकि आलू हमारा बिल्कुल कच्चा ना रहे और बहुत अच्छे से हमारे वड़े सिक जाएं। देखिए अब इनको पलट लेंगे। करीब करीब हमारे सिक गए हैं, ये हमारे बड़े सिक गए हैं। इनको बाहर निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। ठंडा होने लेंगे। साथ ही हमने लिया है दही, इसको अच्छे से चला लिया है, गाढ़ा दही है। काली मिर्च लेंगे, नमक लेंगे। अब इस बाउल में हम दही को डाल देंगे, यानी दही इसमें थोड़ा सा हम ज़्यादा डालेंगे क्योंकि ताकि वो अच्छे से फिर फूल जाएं, और करीब 2 से 3 घंटे हम बाद इसको सर्व करेंगे। बहुत अच्छे, बहुत टेस्टी दही बड़े बनते हैं। अब इनको हम सर्व कर रहे हैं। एक प्लेट में इसको निकाल लेंगे। थोड़ा दही डाल देंगे ऊपर से, और साथ ही जो मसाला है, यानी अगर आप जो जो मसाले खाते हैं, यानी व्रत में आप लाल मिर्च खाते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। नमक है, ज़ीरा है, काली मिर्च है। साथ ही अगर आप मीठा सौंठ वगैरह खाते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। सौंठ भी कई तरीके से बन सकती है व्रत में। लेमन सौंठ है, केले की सौंठ है। देखिए दही बड़ा हमारा तैयार है। अब जो हमारा बैटर बचा था सेम, उसी बैटर से हम छोटी छोटी पकौड़ियाँ बनाएंगे। यानी आप बड़े पहले से बना कर रख लें 2-3 घंटे पहले, और उसके बाद जब आप सर्व करें तो गरम गरम पकौड़ियों के साथ बड़े को सर्व करें। यानी एक ही चीज़ से आपकी दोनों चीज़ें बन जाती हैं और दोनों का टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट लगेगा। बहुत टेस्टी बनती हैं पकौड़ी इस तरीके से। इनमें ऑयल भी ज़्यादा नहीं भरता है। देखिए पकौड़ियाँ हमारी तैयार हैं। बस ये हमने बहुत साइज में छोटी छोटी बनाई हैं। इसको हरी मिर्च के साथ, लेमन के साथ सर्व कीजिए। लेमन इसके ऊपर डाल के, या फिर हरी चटनी के साथ। यानी एक चीज़ से हमारी दोनों चीज़ बन जाएंगी। साथ ही हमने बनाए हैं ऑयल फ्री आलू के चिप्स, माइक्रोवेव में बनाए हैं क्योंकि वैसे ही ऑयल बहुत यूज़ हो जाता है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।